दोस्तों, एक ऐसा समुद्र जिसने आज तक हजारों से भी ज्यादा जहाज निगल लिया। हम बात कर रहे हैं नॉर्थ सी के बारे में। इस समुद्र में लहरें इतनी ऊंची होती हैं कि एक भी जहाज सीधा नहीं चल पाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर 25,000 से भी ज्यादा कंटेनर पानी में डूब जाता है। वहीं यहाँ पर बड़े बड़े समुद्री जीवों के रहने का दव भी किया जाता है। इस समुद्र को साइंटिस्ट मात्र 5% एक्सपोर्ट कर पाए हैं। यहाँ समुद्री डाकू शिप को लूटने के लिए घात लगाए रहते हैं। और नॉर्थ सी नेचुरल गैस का भंडार है और यहाँ पर टोटल 184 ऑनर ब्रिज बनाए गए हैं और यहाँ पर काम करना अपनी मौत की दावत देने जैसा है। और यही एक वजह है यहाँ पर काम करने वाले वर्कर को 15 लाख महीने की सैलरी दी जाती है। क्या आप यहाँ पर काम करना पसंद करोगे? कमेंट बॉक्स में जरूर